अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ शीर खुरमा। अपने दूध वाली सेवइयाँ भी कह सकते हैं, मीठी सेवइयाँ भी। तो इसके लिए हम सबसे पहले दूध लेंगे। दूध को अच्छे से बॉयल करना है कि 1 kg दूध है तो ये इसको हमने इतना पकाना है ये 3 पाव तक रह जाए। और इसमें हमने 2 इलायची ऐड कर दी, जिससे इसका ज़रा टेस्ट अच्छा हो जाता है। फिर हम सेवइयाँ लेंगे, उनको तोड़ लेना है, क्योंकि वैसे तो फिर ये चम्मच में भी नहीं आती और बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी सी बन जाती हैं। तो हमने इनको क्या करना है, इनको अच्छे से तोड़ लेना है। तो इनको छोटे पीसीज में कर लेना है। तो अब चाहें तो सेवइयों को फ्राई भी कर सकते हैं, नहीं तो वैसे ही दूध में ऐड कर लें। फिर हम ये खुश्क मेवाजात लेंगे, जो भी आपके पास अवेलेबल हों अब वो ऐड करें। नहीं है तो भी कोई बात नहीं, जितनी चीज़ें अवेलेबल हों उन्हीं में बनानी चाहिए आपको रेसिपी। ये नहीं कि ये चीज़ नहीं है तो हम नहीं बनाएंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जितनी चीज़ें आपके पास अवेलेबल हों तो 100 बिस्मिल्लाह, नहीं है तो भी 100 बिस्मिल्लाह, कोई मसला नहीं। तो ये देखें दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है, काफ़ी हद तक पक चुका है। तो हमने इसको अच्छे से हिला लिया है। अब ना इसमें मैं सेवइयाँ ऐड कर दूँगी और हम इनको पकाएंगे, थोड़ी सी गल जाएँ। ये बहुत जल्दी बन जाती हैं, झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी है। तो ये देखें सेवइयाँ बॉईल हो गई। साथ ही अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। आप अब हस्बे ज़रूरत चीनी ऐड करें, मैंने सिर्फ 4 टेबलस्पून चीनी ऐड की है। तो अगर आपको ज़्यादा पसंद तो ज़्यादा ऐड करें। अब हम इसमें जो हमने सारे मेवाजात को कट किया था बारीक, वो ऐड करते जाएंगे ताकि इनका फ्लेवर भी ऐड हो जाए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट किया करें। ये आपकी मोहब्बत है जिससे हमें हौसला अफजाई मिलती है। तो ये देखें जी, तकरीबन ये हमारा जो शीर खुरमा है वो रेडी हो चुका है। बिल्कुल आसान सी सादा सी रेसिपी है, झटपट में तैयार होने वाली। हमें इसको बस कुछ सेकंड्स के लिए इसको भाप में रख देंगे ऐसे, और बाद में हम इसको इस तरह बाउल में, प्यारे से बाउल में निकाल लेंगे। तो इसके लिए मैंने इस तरह का गहरा चम्मच आपको इस्तेमाल करें, और अच्छे से बाद में इसकी थोड़ी सी इसकी गार्निशिंग भी कर देंगे। कुछ मेवाजात मैंने बचा लिए थे ताकि चीज़ देखने में भी बहुत खूबसूरत लगनी चाहिए। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कल मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।